हमारे पास है महिंद्रा जीतो। ये गाड़ी में जो फॉल्ट है, गाड़ी को स्टार्ट करने पे गाड़ी में साउंड आ रहा है। अब कैसा साउंड आ रहा है आपको हम स्टार्ट करके थोड़ा चेक करवा देते हैं। गाड़ी का हम करते हैं स्टार्ट। ये मेरा गाड़ी कभी कभी स्टार्टिंग में प्रॉब्लम लेता है गाड़ी। ये मेरा गाड़ी हो गया स्टार्ट। आपको थोड़ा साउंड देख सकते हैं गाड़ी में कैसा साउंड कर रहा है। बहुत ही ज़्यादा गाड़ी में साउंड आ रहा है। गाड़ी में बैटरी निकाल रहा है। तो आज फर्स्ट ऐसा साउंड में हम उसको इसके लगा करके चेक करेंगे कि ये साउंड किस चीज़ का आ रहा है। गाड़ी को हम फर्स्ट स्क्रीनिंग लगा के चेक करेंगे, क्योंकि ऐसा साउंड जो है गाड़ी ऑफ कर लिए, बहुत ज़्यादा ही खतरनाक साउंड हो रहा है। ऐसा साउंड जो है एजीआर जाम होने से भी आता है, या एजीआर ब्लॉक हो जाना, एजीआर के अंदर कुछ फंस जाना, एजीआर ओपन रहना, ऐसा भी कुछ फॉल्ट आने से आता है। तो हम इसको फास्ट करेंगे स्कैनिंग। गाड़ी को करते हैं इग्निशन ऑन और इसको हम करेंगे स्कैनिंग। हम यहाँ पे ब्लूटूथ कनेक्ट कर लिए। हमारे पास लॉन्च का स्कैनिंग है। यहाँ पे आप देखो स्कैनिंग कनेक्ट कर लिए। यहाँ पे जाएंगे जीतू। अब यहाँ पे करेंगे हेल्थ रिपोर्ट और यहाँ पे देखो दोस्तों कोड जो आ रहा है P040300 एजीआर वाल ओपन लोड एरर करंट में दिखा रहा है। अगर करंट में है कोई भी कोड, अगर करंट में आता है तो उसको डिलीट करने पे भी डिलीट नहीं होगा। हिस्ट्री में हो, पेंडिंग में हो, डिलीट हो जाता है। इस पे बता रहा है एजीआर वाल ओपन लोड एरर। अब इसका हम फास्ट एजीआर वाल चेक करेंगे, जो इसका एजीआर वाल का क्या कंडीशन है। कहीं तो एजीआर वाल जाम होने के कारण या इसका एजीआर वाल ओपन लोड एरर बता रहा है, या इसका एजीआर वाल ओपन लोड एरर में कुछ गलती है। उसको हम करेंगे चेक और आपको हम प्रैक्टिकली कर फुल वीडियो दिखाएंगे। आप वीडियो पे बने रहिए और वीडियो को देखते रहिए। एजीआर ओपन किए देख सकते हैं कितना गलीज है, और ये आपका एजीआर है। इधर भी देखिए कितना गलीज है, पूरा भरा हुआ है, जाम है, पूरा जाम है। फर्स्ट इसको क्लीन करके डाल के चेक करेंगे जो प्रॉब्लम सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो ठीक है, नहीं तो फिर दूसरा चीज़ चेक करना पड़ेगा। क्लीन करके फिट कर लिए एजीआर हम क्लीन करके फिट कर लिए। अब गाड़ी स्टार्ट करके चेक किए, फिर भी सेम साउंड आ रहा है। अब फिर से हम स्क्रीन डाल के चेक करेंगे जो कोड क्या आ रहा है, कोड सेम बन रहा है या कोड चेंज हो गया। तब हम फिर से डालेंगे इस पर स्कैनिंग और फिर इसको करेंगे कोडिंग। आप देख सकते हैं सेम कोड है एजीआर वाल ओपन लोड एरर, कोड चेंज नहीं हुआ। अब इसका हम चेक करेंगे वायरिंग। तो आप देख सकते हैं इसका मेन वायर जो है वो कट हो गया है। मेन वायर कट हो गया है, उसको हम करेंगे रिपेयर। ये ग्राउंडिंग वाला भी कट है। ग्राउंडिंग और मेन वायर दोनों कट है। सब वायर को हम कर लिए रिपेयर। ये सप्लाई वाला वायर है। तो 3 वोल्टेज आपको मल्टीमीटर इग्निशन 1 पे चेक करने पे 3 वोल्टेज बताता है। जोड़ने के बाद वायरिंग जो कटा हुआ था, इसको वायरिंग जोड़ने के बाद अब ठीक है। एजीआर का कोड भी नहीं आ रहा। अब हम कोड चेक करके दिखा देते हैं। चेकलाइट भी नहीं आ रहा है, चेकलाइट भी ख़त्म हो गया। गाड़ी स्टार्ट है और हम आपको स्क्रीनिंग में चेक करके दिखा देते हैं। डिग्नोस्टिक नो EMS इंजन मैनेजमेंट सिस्टम नो डबल कोड, नॉर्मल है, कोई कोड भी नहीं है, चेकलाइट भी नहीं है। तो हमारा एजीआर वाला प्रॉब्लम सॉल्व है।
वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल में नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि इस पर एजीआर का काम करने के बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। टक टक का साउंड आ रहा है, पर एजीआर का कोई कोड भी नहीं आ रहा है और एजीआर का कुछ फॉल्ट भी नहीं है। अब ये साउंड क्या चीज़ का है, क्यों साउंड आ रहा है, इसका फुल वीडियो हम चैनल में अपडेट करेंगे। आप उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल आइकन को भी ऑन करके रखें, ताकि जब भी हम अपडेट करें, प्रॉब्लम सॉल्व करके वीडियो जब भी हम अपडेट करें, आप उस वीडियो को देख सकें और उसका हल आप भी निकल सकें, ताकि कभी भी ऐसा साउंड आए गाड़ी में तो आप इसका प्रॉब्लम सॉल्व कर सकें आसानी से, क्योंकि मैं प्रैक्टिकली कल करके दिखा रहा हूँ। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू वेरी मच।